हेलो फ्रेंड्स, टुडे वी विल डिस्कस स्केल्स ऑफ मेजरमेंट, नॉमिनल स्केल, ऑर्डिनल स्केल, इंटरवल स्केल, रेशियो स्केल, डेफिनेशंस ऑफ स्केल्स ऑफ मेजरमेंट, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ईच स्केल, एग्जांपल्स, डिफरेंस बिटवीन डिफरेंट टाइप्स ऑफ स्केल्स, की पॉइंट्स. लेट्स स्टार्ट. डेफिनेशंस ऑफ स्केल, डेफिनेशंस ऑफ मेजरमेंट. अकॉर्डिंग टू स्टीवंस, Measurement is the assignment of numerals to objects or events according to rules. Campbell defines measurement as the assignment of numbers to represent properties. According to Torgerson, measurement is the assignment of numbers to objects to represent amounts of degree of a property possessed by all the objects. Scales of measurement in research and statistics are the different ways in which variables are defined and grouped into different categories, sometimes called the level of measurement. Scales of measurement ko levels of measurement bhi kaha jata hai. It describes the nature of the value assigned to the variables in a data set. Measurement scales are used to categorize or quantify variables. There are different scales of measurement used in research, such as nominal, ऑर्डिनल, इंटरवल एंड रेशो. इसको आप NOIR वर्ड से भी याद कर सकते हैं. N स्टैंड्स फॉर नॉमिनल, O फॉर ऑर्डिनल, I फॉर इंटरवल एंड R फॉर रेशो स्केल. लेवल ऑफ मेजरमेंट और स्केल ऑफ मेजर इज अ क्लासिफिकेशन दैट डिस्क्राइब्स द नेचर ऑफ इंफॉर्मेशन विद इन द वैल्यूज असाइन टू वेरिएबल्स. साइकोलॉजिस्ट स्टैनली स्मिथ स्टीवंस डेवलप्ड the best known classification with four levels or scales of measurement: nominal, ordinal, interval and ratio. Each scale of measurement provides a different type of information. Jo har measurement scale hai, ek alag tarah ki information provide karta hai. Measurement refers to assignment of numbers in a meaningful way. Measurement ya mapan ka matlab hota hai jab hum numbers assign karte hain kisi meaningful way mein. Measurement scales play an important role in interpreting the numbers assigned to people, objects and events. The least amount of information is contained in the nominal scale and the most amount of information can be obtained in the ratio scale. Jo least amount of information hai wo nominal scale mein hoti hai kyunki ye simplest scale hota hai, aur jo sabse zyada amount of information hoti hai wo ratio scale mein hoti hai kyunki ye sabse, jab hum simple se complex ki taraf jayenge to most complex hota hai. Measurement scales are used to categorize and or quantify variables. The four scale types are ordered in that all later scales have all the properties of earlier scales. जैसे हम इस तरह से arrange करें NOIR, तो जो nominal scale is the simplest scale, उसके बाद है ordinal scale, फिर interval scale और ratio scale. तो nominal के बाद जो ordinal scale है, ordinal scale में nominal scale की सारी properties आ जाएंगी, interval scale में ordinal और nominal दोनों की आ जाएंगी. इसी तरह रेशियो स्केल में नॉमिनल, ऑर्डिनल, इंटरवल स्केल सभी की प्रॉपर्टीज आ जाएंगी और उनकी एडिशनल प्रॉपर्टीज भी होंगी. प्रॉपर्टीज ऑफ स्केल्स ऑफ मेजरमेंट. ईच स्केल ऑफ मेजरमेंट सेटिस्फाइज वन और मोर ऑफ द फॉलोइंग प्रॉपर्टीज ऑफ मेजरमेंट. पहला है आइडेंटिटी. ईच वैल्यू ऑन द मेजरमेंट स्केल हैज अ यूनिक मीनिंग. हर एक का एक यूनिक मीनिंग होगा. सेकेंड इज मैग्नीट्यूड. वैल्यूज ऑन द मेजरमेंट स्केल हैव एन ऑर्डर्ड रिलेशनशिप टू वन अनदर. दैट इज सम वैल्यूज आर लार्जर एंड सम आर स्मॉलर. एक ऑर्डर्ड रिलेशनशिप होगा, कुछ वैल्यूज बड़ी होंगी, कुछ छोटी होंगी. थर्ड इज इक्वल इंटरवल्स. स्केल यूनिट्स अलोंग द स्केल आर इक्वल टू वन अनदर. दिस मीन्स फॉर एग्जाम्पल द डिफरेंस बिटवीन 1 and 2 वुड बी इक्वल टू द डिफरेंस बिटवीन 19 and 20. स्केल जो यूनिट्स हैं अलोंग द स्केल एक दूसरे से बराबर होंगे. जैसे अगर हम कहें कि डिफरेंस है फर्स्ट और सेकेंड के बीच में, तो वो जो 19 और 20 के बीच में डिफरेंस है उसके बराबर होगी. फोर्थ पॉइंट इज प्रॉपर्टी इज एब्सोल्यूट जीरो. इट मीन्स अ मिनिमम वैल्यू ऑफ जीरो. स्केल हैज अ ट्रू जीरो पॉइंट बिलो विच नो वैल्यूज एग्जिस्ट. दीज आर द फोर प्रॉपर्टीज. आइडेंटिटी, फर्स्ट इज आइडेंटिटी, सेकेंड इज मैग्नीट्यूड और ऑर्डर, थर्ड इज इक्वल इंटरवल एंड फोर्थ इज एब्सोल्यूट जीरो. दीज आर द फोर डिफरेंट स्केल्स ऑफ मेजरमेंट: नॉमिनल स्केल, ऑर्डिनल स्केल, इंटरवल स्केल एंड ratio scale. You can remember the names of these four scales using the word Noyer. ये आपको याद करना हो तो Noyer शब्द से हम याद कर सकते हैं चारों scales के नाम. Where N stands for nominal, O for ordinal, I for interval and R stands for ratio scale.
अब हम इन स्केल्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे. दिस इज अ डायग्राम शोइंग द स्केल्स ऑफ मेजरमेंट. नॉमिनल स्केल इज द फर्स्ट लेवल. इट इज द सिंपलेस्ट. ये सबसे सिंपल होता है, फर्स्ट लेवल होता है. इसके बाद होता है सेकंड लेवल इज द ऑर्डिनल स्केल, थर्ड लेवल इज द इंटरवल स्केल एंड फोर्थ लेवल इज द रेशियो स्केल. नाउ वी विल डिस्कस ईच ऑफ दिस स्केल. फर्स्ट इज नॉमिनल स्केल. नॉमिनल स्केल इज द फर्स्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट स्केल इन विच नंबर्स सर्व एज टैग्स और लेबल्स टू क्लासिफाई और आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्ट्स. नॉमिनल स्केल सबसे फर्स्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट स्केल होता है या सिंपलेस्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट स्केल होता है, जिसमें कि नंबर को सर्व करते हैं एज टैग्स और लेबल्स टू क्लासिफाई और आइडेंटिफाई द ऑब्जेक्ट्स. ए नॉमिनल स्केल यूजली डील्स विद द नॉन न्यूमेरिक वेरिएबल्स. दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. इट डील्स विद नॉन न्यूमेरिक वेरिएबल्स और द नंबर्स that do not have any value. And the nominal scale of measurement only satisfies the identity property of measurement. जैसे कि बताया था चार properties होती हैं, तो सिर्फ जो पहली property थी identity की, उसको ही satisfy करता है nominal scale. क्योंकि ये simplest या first level of measurement scale है. Values assigned to variables represent a descriptive category, but no inherent numerical value with respect to magnitude. इसमें magnitude नहीं होता है. Nominal scales are used for labeling variables without any quantitative value. इसकी कोई quantitative value नहीं होती, ये सिर्फ labeling के लिए ही use किया जाता है. Nominal scales could simply be called labels. इनको labels भी कहते हैं. Nominal scale is used to measure variables that are qualitative in nature. ये उन variables को measure करता है जो qualitative in nature होते हैं. The numbers are used here to identify the objects. And the numbers don't define the object characteristics. The only permissible aspect of numbers in the nominal scale is counting. जो main इसका aspect है वो सिर्फ counting से ही related होता है. Nominal scale जैसा कि हमने पहले बताया था, it is the very simplest but less precise measurement in which symbols, words, numbers are used to classify, characterize, identify the type or kind of things that cannot be क्वांटिफाइड और क्वांटिफाई. नॉमिनल मेजरमेंट सबसे लेस प्रिसाइज मेजरमेंट होता है, सबसे सिंपलेस्ट मेजरमेंट होता है, जिसमें सिंबल्स, वर्ड्स, नंबर्स का यूज किया जाता है टू क्लासिफाई, कैरेक्टराइज, आइडेंटिफाई, बट इट कैन नॉट बी क्वांटिफाइड. नॉमिनल मेजरमेंट इज द सिंपलेस्ट मेजरमेंट लेवल ऑफ मेजरमेंट एंड इट डज नॉट हैव द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑर्डर, डिस्टेंस और ओरिजिन. ऑर्डर, डिस्टेंस और ओरिजिन की arithmetic origin की characteristic इसमें नहीं होती है. This level of measurement consists in assigning numerals or symbols to different categories of a variable and categorical data are measured on the nominal scales which merely assign labels to distinguish categories. Categorically data का measure किया जाता है nominal scales में, which merely assign symbols to distinguish categories. कैटेगरीज को डिस्टिंग्विश करने के लिए. द न्यूमरल्स और सिंबल्स आर जस्ट लेबल्स एंड हैव नो क्वांटिटेटिव वैल्यू. जैसा कि बार बार बताया जा रहा है, इसमें कोई क्वांटिटेटिव वैल्यू नहीं होती है. नॉट रियली स्केल बिकॉज इट डज नॉट स्केल ऑब्जेक्ट्स अलोंग एनी डायमेंशन. एग्जाम्पल्स ऑफ नॉमिनल स्केल. नॉमिनल स्केल के कौन कौन से एग्जाम्पल्स है, अब हम इन्हें डिस्कस करते हैं. जेंडर. जेंडर इज एन एग्जाम्पल ऑफ ए वेरिएबल दैट इज मेजर्ड ऑन ए नॉमिनल स्केल. जेंडर इसका एग्जाम्पल है. इंडिविजुअल्स में भी क्लासिफाइड एज मेल और फीमेल, बट नीदर वेरिएबल रिप्रेजेंट्स मोर और लेस जेंडर देन द अदर. जैसे कि सिंपली जेंडर का एग्जाम्पल है, तो मेल और फीमेल इसको हम कह सकते हैं नॉमिनल स्केल में, लेकिन ये पता नहीं चलेगा कौन सा ग्रेटर देन है या लेस देन है. पास और फेल एंड फेल, दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ ए नॉमिनल स्केल. रूरल एंड अर्बन, दिस इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ ए नॉमिनल स्केल. हेयर कलर, ब्लैक, ब्राउन, ब्लॉन्ड, other, this is also an example of a nominal scale. Religion and political affiliation are also examples of variables that are nominally measured on a nominal scale. Numbers assigned to runners. Notice that all these scales are mutually exclusive and none of them have any numerical significance. इनकी कोई भी numerical significance नहीं होती. And all this of this is that nominal sounds like a lot like name. Nominal जब हम बोलते हैं तो हमें name की तरह सुनाई देता है शब्द. नॉमिनल स्केल्स आर काइंड ऑफ लाइक नेम्स और लेबल्स ही इनमें आते हैं. आई थिंक नॉमिनल स्केल आपको समझ में आ गया होगा. नाउ वी मूव टू नेक्स्ट ऑर्डिनल स्केल. द ऑर्डिनल स्केल इज द सेकेंड लेवल ऑफ मेजरमेंट.
अब ऑर्डिनल स्केल सेकेंड लेवल ऑफ मेजरमेंट है, फर्स्ट लेवल ऑफ मेजरमेंट था नॉमिनल स्केल, तो नॉमिनल स्केल की प्रॉपर्टीज तो इसमें आई जाएंगी और एडिशनल प्रॉपर्टीज की अपनी भी होगी। द ऑर्डिनल स्केल इज ए मोर प्रिसाइज स्केल देन द नॉमिनल स्केल। ऑर्डिनल शब्द इट रिप्रेजेंट्स द ऑर्डर। ऑर्डिनल डाटा इज नोन एज क्वालिटेटिव डाटा और कैटेगरिकल डाटा। ऑर्डिनल डाटा को हम क्वालिटेटिव डाटा, कैटेगरिकल डाटा भी बोलते हैं। इट कैन बी ग्रुप्ड, नेम्ड एंड ऑल्सो रैंक्ड। तो ऑर्डिनल स्केल शोज द रिलेटिव रैंकिंग ऑफ द वेरिएबल्स। यहाँ पे वेरिएबल्स की जो है रिलेटिव रैंकिंग शो करता है। इट आइडेंटिफाइज एंड डिस्क्राइब्स द मैग्नीट्यूड ऑफ ए वेरिएबल। वो मैग्नीट्यूड की बात करता है यहाँ पे। नॉमिनल स्केल में मैग्नीट्यूड की बात नहीं थी, वहाँ सिर्फ आइडेंटिटी की बात हो रही थी। और यहाँ पे इन एडिशन टू दैट इट इज डिस्क्राइबिंग द मैग्नीट्यूड ऑल्सो अलॉन्ग विद द इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड बाय द नॉमिनल स्केल। ऑर्डिनल स्केल्स gives the rankings of those variables. जो nominal scale और information provide करता है, उसके अलावा जो ordinal scale है वो ranking भी बताता है। To provide ranking order of a person, object from first to last, best to worst with logical order. ये जो भी ranking है ये first to last या best से worst तक की बताएगा एक logical order में। It is better than the nominal scale. Concern of magnitude होता है इसमें और ये nominal scale से better होता है। द ऑर्डिनल स्केल हैज द प्रॉपर्टी ऑफ बोथ आइडेंटिटी एंड मैग्नीट्यूड। वेरी इंपॉर्टेंट, आइडेंटिटी और मैग्नीट्यूड दोनों की प्रॉपर्टी होती है ऑर्डिनल स्केल में। ईच वैल्यू ऑन द ऑर्डिनल स्केल हैज अ यूनिक मीनिंग एंड इट हैज एन ऑर्डर्ड रिलेशनशिप टू एवरी अदर वैल्यू ऑन द स्केल। इन दिस लेवल ऑफ मेजरमेंट पर्सन्स और ऑब्जेक्ट्स आर असाइंड न्यूमरल्स विच इंडिकेट रैंक्स विद रिस्पेक्ट टू वन एंड वन और मोर प्रॉपर्टीज ईदर इन असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर। यहाँ इस लेवल ऑफ मेजरमेंट में पर्सन्स और जो ऑब्जेक्ट्स हैं उनको नंबर्स असाइन किए जाते हैं, न्यूमेरिकल्स, जो रैंक को इंडिकेट करते हैं एक दूसरे के कंपैरिजन के लिए, और वो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में हम देख सकते हैं। एंड दिस स्केल असाइंस ऑब्जर्वेशंस टू कैटेगरीज बाय नंबर्स एंड अरेंजेस देम इन सम लॉजिकल ऑर्डर। दिस इज ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड। नंबर्स आर यूज्ड टू प्लेस ऑब्जेक्ट्स इन ऑर्डर। ऑर्डर की बात करता है ये। But there is no information regarding the differences, intervals between the points on the scale. लेकिन इसमें भी जो भी बात की जा रही है कि जो differences या intervals की बात नहीं करता है। There is no information regarding the differences between the points on the scale. No value is assigned to the distances to the position of ranking. It does not indicate how much is higher or how much lesser. Because the difference between rank 1 and rank 2 is not similar as the difference between rank 2 and rank 3. ये जो भी है equal intervals की बात नहीं करता, जैसे कि जो rank 1 और 2 में जो difference है वो same नहीं होगा difference जो कि rank 2 और 3 में होगा। And the interval properties are not known. Statistical techniques that are commonly used to analyze ordinal scale data are the median, quartile, decile and rank order correlation coefficients. जो statistical techniques यूज की जाती है ऑर्डिनल स्केल में वो है मीडियन, क्वार्टाइल, डिसाइल एंड रैंक ऑर्डर कोरिलेशन कोएफिशिएंट्स। नाउ वी विल डिस्कस द एग्जांपल्स ऑफ ऑर्डिनल स्केल। फर्स्ट एग्जांपल, हाउ डू यू फील टुडे। अब यहाँ आप देखिए, वेरी हैप्पी 1, हैप्पी 2, न्यूट्रल 3, अनहैप्पी 4, वेरी हैप्पी, अनहैप्पी 5। ये सब इनको रैंकिंग्स दी है। रैंकिंग ऑफ स्कूल स्टूडेंट्स, स्कूल स्टूडेंट्स को रैंकिंग दी जाती है। ये जैसे हम स्कूल्स में देखते हैं प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी होती है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तो उसमें भी इसका यूज किया जाता है। रैंक ऑर्डर ऑफ विनर्स जैसे हम देखते हैं, उनकी भी रैंकिंग होती है फर्स्ट, सेकंड, थर्ड एटसेट्रा। रेटिंग्स इन रेस्टोरेंट्स ऑल्सो। द नंबर्स इन दिस लेवल ऑफ मेजरमेंट इंडिकेट ओनली रैंक ऑर्डर एंड नॉट इक्वल डिस्टेंस और एब्सोल्यूट क्वांटिटीज। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। यहाँ पे जो नंबर्स दिए गए हैं ये सिर्फ रैंक ऑर्डर को ही डिनोट करते हैं, इक्वल डिस्टेंस या एब्सोल्यूट क्वांटिटीज को नहीं बताते हैं। दिस मीन्स दैट द डिफरेंस बिटवीन रैंक्स 1 एंड 2 इज नॉट नेसेसरली इक्वल टू द डिस्टेंस बिटवीन रैंक्स 2 एंड 3। जो डिफरेंस है रैंक 1 और 2 के बीच में वो इक्वल नहीं होगी जो डिफरेंस है रैंक 2 और रैंक 3 के बीच में। नाउ वी विल कम टू इंटरवल स्केल। इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट हैज द प्रॉपर्टीज ऑफ आइडेंटिटी, मैग्नीट्यूड एंड इक्वल इंटरवल्स। अब इंटरवल स्केल जो है ये इट इज मोर पावरफुल देन द नॉमिनल एंड ऑर्डिनल लेवल्स ऑफ मेजरमेंट बिकॉज इट हैज एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ इक्वालिटी ऑफ डिस्टेंस।
इंटरवल स्केल ऑफ मेजरमेंट है ये ज्यादा पावरफुल होता है नॉमिनल और ऑर्डिनल स्केल्स ऑफ मेजरमेंट से, क्योंकि इसमें जो है उन दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स तो आई गई नॉमिनल स्केल और ऑर्डिनल की, और इसके पास एक एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक हो गई इक्वालिटी ऑफ डिस्टेंस की, एंड दिस इज कॉल्ड द थर्ड लेवल ऑफ मेजरमेंट स्केल. इट इज डिफाइंड एज ए क्वांटिटेटिव मेजरमेंट स्केल इन विच द डिफरेंस बिटवीन द टू वेरिएबल्स इज मीनिंगफुल. जो डिफरेंस है दो वेरिएबल्स के बीच में वो मीनिंगफुल होता है, एंड इट हैज एन आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट, नो ट्रू मीनिंगफुल जीरो पॉइंट. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जो इंटरवल स्केल है इसमें आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट होता है जो कि ट्रू मीनिंगफुल जीरो पॉइंट नहीं होता, उसको हम कहते हैं आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट. इट डज नॉट हैव एन ऑरिजिन और ट्रू जीरो. दिस इंप्लाइज दैट इट इज नॉट पॉसिबल टू मल्टीप्लाई और डिवाइड द नंबर्स ऑन एन इंटरवल स्केल. इट इज मोर प्रिसाइज एंड रिफाइंड स्केल देन द नॉमिनल एंड ऑर्डिनल स्केल्स, एंड इट हैज ऑल द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ऑर्डिनल एंड नॉमिनल स्केल. ये हम डिस्कस कर चुके हैं, ये जो ज्यादा प्रिसाइज होता है इंटरवल स्केल नॉमिनल और ऑर्डिनल स्केल की कंपैरिजन में, और इसमें जो ऑर्डिनल और नॉमिनल स्केल में जितनी भी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो सब इसमें आती ही हैं, और इसके अलावा इसमें एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक्स भी होती हैं. इट हैज टू इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स. फर्स्ट, इक्वल इंटरवल बिटवीन स्कोर्स, टू स्कोर्स और यूनिट. सेकेंड इज आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट इज फॉर्म्ड इन दिस मेजरमेंट. दीज एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक्स आर, पहली है इक्वल इंटरवल होगा बिटवीन टू स्कोर्स यूनिट्स, एंड सेकेंड इज आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट इज फॉर्म्ड इन दिस मेजरमेंट. इट इज मोस्टली यूज इन एजुकेशनल रिसर्च. सम एजुकेशनल वेरिएबल्स लाइक इंटेलिजेंस अचीवमेंट एप्टीट्यूड एटसेट्रा इंक्लूडेड इन दिस स्केल. एजुकेशनल रिसर्च में जो सबसे ज्यादा यूज किया जाता है वो है इंटरवल स्केल, जैसे कि एजुकेशनल वेरिएबल्स, इंटेलिजेंस, अचीवमेंट एप्टीट्यूड एटसेट्रा, ये भी आते हैं इंटरवल स्केल के अंदर. एंड इंटरवल स्केल इज ए स्केल ऑन विच इक्वल इंटरवल्स बिटवीन ऑब्जेक्ट्स रिप्रेजेंट्स इक्वल डिफरेंसेस. तो इक्वल डिफरेंसेस को रिप्रेजेंट करते हैं. द इंटरवल डिफरेंसेस आर मीनिंगफुल बट वी कांट डिफेंड रेशो रिलेशनशिप्स. दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट. यहाँ रेशो रिलेशनशिप्स नहीं बताता है ये इंटरवल स्केल. सिंस द इंटरवल स्केल्स आर मोर पावरफुल देन द नॉमिनल एंड ऑर्डिनल स्केल्स, they also lend themselves to more powerful statistical techniques such as standard deviation, product moment correlation and t-test and f-test. जो statistical techniques use की जाती हैं वो है standard deviation, product moment correlation, t-test and f-test of significance. Now the examples of interval scale. Fahrenheit scale. Fahrenheit scale, it is a perfect example of an interval scale and it is used to measure the temperature. The scale is made up of equal temperature units so that the difference between 40 and 50 degrees Fahrenheit is equal to the difference between 50 and 60 degrees Fahrenheit. Fahrenheit scale jo hai interval scale ka perfect example hai and it is used to measure temperature. Isme equal temperature units hote hain aur jo difference hoga 40 or 50 degrees Fahrenheit ke beech mein wo equal hoga 50 or 60 degrees Fahrenheit ke beech mein. And with an interval scale you don't know, you know not only whether different values are bigger or smaller, but also know how much bigger or smaller they are. For example, suppose it is 60 degrees Fahrenheit on Monday and 70 degrees on Tuesday. You not only know that it was hotter on Tuesday, but also know that it was 10 degrees hotter. इससे हमें ये भी पता चल जाता है, जैसे कि suppose temperature 60 degrees Fahrenheit है Monday को और 70 degrees है Tuesday को, तो it means that it is hotter on Tuesday and it is 10 degrees hotter as compared to Monday. Now next example. Next example is Celsius temperature. The classic example of an interval scale is the Celsius temperature because the difference between each value is the same. For example, the difference between 60 and 50 degrees is in measurable 10 degrees, as is the difference between 80 and 70 degrees. A 10 degree difference has the same meaning anywhere along the scale. Iska classic example is Celsius temperature. यहाँ पे जो डिफरेंस है हर वैल्यू का वो सेम आएगा. फॉर एग्जाम्पल अगर हम लें तो डिफरेंस बिटवीन जो 60 और 50 डिग्रीज होगा वो 10 डिग्रीज का है, और ऐसे ही 80 और 70 डिग्रीज का भी 10 डिग्री का है. एंड इट 10 डिग्री का जो डिफरेंस आ रहा है इसका जो है मीनिंग सेम होगा एनी वेयर अलॉन्ग द स्केल. फॉर एग्जाम्पल द डिफरेंस बिटवीन 60 एंड 50 डिग्रीज इज द सेम एज बिटवीन 90 एंड 80 डिग्रीज. जो 60 और 50 डिग्रीज का डिफरेंस है, जैसे 10 का डिग्री का डिफरेंस हुआ, और जो 80 और 90 डिग्री में भी डिफरेंस हुआ वो भी 10 डिग्री का है. और बट वी कांट से दैट 80 डिग्रीज इज ट्वाइस एज हॉट एज 40 डिग्रीज. लेकिन हम ये नहीं कह सकते इसमें कि 80 डिग्रीज जो है वो
twice hot होगा as compared to 20 degrees. So there is no true zero, only an arbitrary zero. इसमें जो है true zero नहीं होता है, सिर्फ arbitrary zero ही होता है. Now we will come to next scale, that is ratio scale. The ratio scale of measurement satisfied all the four properties of the measurement, that is identity, magnitude, equal interval and a minimum value of zero or absolute zero we can say. The ratio scale, it is the fourth level of measurement scale which is quantitative. Ratio scale fourth level of measurement है, इसमें जो nominal, ordinal और interval scale है, इसकी सारी properties आ जाएंगी in addition to his own property also. And this level of measurement, it has all characteristics of order, distance and origin. It is the highest level of measurement and it has a feature of absolute zero. And the zero, it is a true meaningful zero point. It is a type of variable measurement scale and it allows the researchers to compare the differences or intervals. The ratio scale possesses the character of the origin or zero point. It is more precise measurement type than the nominal, ordinal and interval scales. And it has all the characteristics of earlier these three scales. And the main characteristic of this scale is absolute zero point. This is also a very important point. जो absolute zero point है, वो इसकी main characteristic होती है. In addition to the characteristics of the nominal, ordinal and interval scales. And the ratio scale of measurement, it satisfies all the four properties of measurement. Identity, magnitude, equal intervals and a minimum value of zero. This scale has a true rather than arbitrary zero. जो इंटरवल स्केल था उसमें आर्बिट्ररी जीरो था और यहाँ पे जो है ट्रू जीरो है. इट इज पॉसिबल टू इंडिकेट द कंप्लीट एब्सेंस ऑफ प्रॉपर्टी. द जीरो पॉइंट ऑन ए सेंटीमीटर स्केल इंडिकेट्स कंप्लीट एब्सेंस ऑफ हाइट. सपोज सेंटीमीटर स्केल में अगर जीरो आ रहा है तो इसका मतलब है कि इंडिकेट्स कंप्लीट एब्सेंस ऑफ हाइट. हाउएवर द जीरो पॉइंट ऑन ए फारेनहाइट स्केल डज नॉट इंडिकेट द एब्सेंस ऑफ द टेम्परेचर. दिस इज ए स्केल विद जीरो डिफाइंड आर्बिट्ररली. लेकिन अगर फारेनहाइट स्केल में अगर टेम्परेचर में जीरो आ रहा है तो इट इज ए आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट विच इज नॉट शोइंग दैट ए ट्रू जीरो और एब्सोल्यूट जीरो. एंड बिकॉज टेम्परेचर माइनस में भी हो सकता है. सिंस देयर इज ए नेचुरल जीरो इट इज पॉसिबल टू मल्टीप्लाई और डिवाइड द नंबर्स ऑन ए रेशियो स्केल. रेशियो स्केल प्रोवाइड्स ए वेल्थ ऑफ पॉसिबिलिटीज व्हेन इट कम्स टू स्टैटिस्टिकल एनालिसिस. दीज वेरिएबल्स कैन बी मीनिंगफुली एडेड, सब्ट्रैक्टेड, मल्टीप्लाई, डिवाइडेड. Now we will discuss the examples of ratio scale. Physical scales of time, length and volume are ratio scales. We can say that 20 seconds is twice as long as 10 seconds. The weight of an object would be an example of a ratio scale. Each value on the weight scale has a unique meaning. Weights can be rank ordered. Units along with the weight scale are equal to one another and the scale has a minimum value of zero. जो रेशियो स्केल है इसमें नॉमिनल, ऑर्डिनरी, इंटरवल स्केल्स की सब प्रॉपर्टीज आ जाएंगी और इसमें जो है एब्सोल्यूट जीरो भी होगा. जैसे हम सपोज बात करें वेट स्केल की तो उसमें हम कह सकते हैं कि अगर जीरो होगा तो इट मींस इट हैज नो वेट. एंड वेट्स कैन बी रैंक ऑर्डर्ड. यूनिट्स अलोंग द वेट स्केल आर इक्वल टू वन अनदर एंड द स्केल हैज अ मिनिमम वैल्यू ऑफ जीरो. वेट स्केल्स हैव अ मिनिमम वैल्यू ऑफ जीरो बिकॉज ऑब्जेक्ट्स एट रेस्ट कैन बी वेटलेस बट दे कैन नॉट हैव नेगेटिव वेट. Now we will discuss the classification of traits research tools with regard to measurement scales. जैसा कि आप टेबल में देख सकते हैं मेजरमेंट स्केल दिया हुआ है, एक साइड में रिसर्च टूल्स दिए हुए हैं और ट्रेट्स दिए हुए हैं. जैसे नॉमिनल स्केल है इसमें जो रिसर्च टूल्स यूज आर क्वेश्चनेयर, इंटरव्यू एंड ऑब्जर्वेशन एंड द ट्रेट इज ओपिनियन और फीलिंग. वेज इन ऑर्डिनल स्केल द रिसर्च टूल यूज इज रैंक स्केल एंड द ट्रेट इज एटीट्यूड. Whereas in interval scale, the trait research tools are psychological tests, educational tests and observation scale. And the trait is intelligence, achievement, aptitude, interest and personality. Whereas in ratio scale, the research tools used are physical measurement, speed test, frequency test. And the trait is height, weight, area. So this table, from this table you can understand the measurement scales, research tools and the traits. Now we will discuss the key points of scales of measurement. These are very important. इस टेबल में आप देख सकते हैं key points of scales of measurement. On the left side is given feature, nominal scale, ordinal scale, interval scale and ratio scale. ये चारों scales दिए. सबसे पहले हम बात कर रहे हैं levels of measurement की. तो nominal है first level, ordinal है second level, third level, interval है third level और ratio है fourth level of measurement. Now type of variable, second point.
द टाइप ऑफ वेरिएबल नॉमिनल एंड ऑर्डिनल जो है ये है क्वालिटेटिव इन नेचर, वेयर इज इंटरवल एंड रेशियो स्केल्स दे आर क्वांटिटेटिव इन नेचर। अब हम बात कर रहे हैं जो प्रॉपर्टीज हमने चार बताई थी, आइडेंटिटी इज द फर्स्ट प्रॉपर्टी। आइडेंटिटी नॉमिनल स्केल में है, यस। ऑर्डिनल स्केल में भी होगी, यस। इंटरवल इज ऑल्सो यस एंड रेशियो इज ऑल्सो यस। नाउ सेकेंड प्रॉपर्टीज मैग्नीट्यूड और ऑर्डर की बात कर रहे हैं तो नॉमिनल स्केल में नहीं होता है मैग्नीट्यूड और ऑर्डर, ऑर्डिनल स्केल में होता है मैग्नीट्यूड ऑर्डर, इंटरवल स्केल में भी होता है मैग्नीट्यूड एंड ऑर्डर, रेशियो स्केल में भी होता है मैग्नीट्यूड या ऑर्डर। अब थर्ड इज इक्वल इंटरवल, दिस इज द थर्ड प्रॉपर्टी। नॉमिनल स्केल में इक्वल इंटरवल नहीं होता है, ऑर्डिनल स्केल में भी इक्वल इंटरवल नहीं होता है। इंटरवल स्केल में तो इक्वल इंटरवल होता है और रेशियो स्केल में इक्वल इंटरवल होता है। नाउ आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट, दिस इज द फोर्थ। नॉमिनल स्केल में आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट नहीं होता है, नॉमिनल ऑर्डिनल स्केल में भी आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट नहीं होता है, इंटरवल स्केल में आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट होता है और रेशियो स्केल में भी होता है। अब एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट की बात कर रहे हैं जो कि कैरेक्टरिस्टिक थी रेशियो स्केल की। नॉमिनल स्केल में एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट नहीं होता है, ऑर्डिनल स्केल में एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट नहीं होता है, इंटरवल स्केल में भी एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट नहीं होता है और रेशियो स्केल में एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट होता है। नाउ वी विल टॉक अबाउट मैथमेटिकल ऑपरेशन ओनली काउंटिंग फ्रीक्वेंसी प्रोपोर्शन रेशियो। तो इसमें नॉमिनल स्केल में काउंटिंग होती है, इसमें ग्रेटर देन और लेस देन साइन यूज किया जाते हैं ऑर्डिनल स्केल में, एडिशन सब्सट्रैक्शन प्लस माइनस यूज किया जाता है इंटरवल स्केल में, और ये रेशियो स्केल में ऑल साइंस सारे साइंस प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड ग्रेटर देन स्मॉलर देन सब साइंस यूज किए जाते हैं। नाउ द पर्पस, पर्पस क्या होता है नॉमिनल स्केल का? क्लासिफिकेशन। ऑर्डिनल स्केल का पर्पस होता है रैंकिंग। इंटरवल स्केल का पर्पस होता है कंपैरिजन इक्वल इंटरवल विद आर्बिट्ररी जीरो पॉइंट, और रेशियो स्केल का पर्पस होता है कंपैरिजन विद इक्वल इंटरवल विद एब्सोल्यूट जीरो पॉइंट। एंड द एजुकेशनल स्टैटिस्टिक्स यूज्ड, एजुकेशनल स्टैटिस्टिक जो नॉमिनल स्केल में यूज की जाती है वो है फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन और कोफिशिएंट ऑफ कंटिंजेंसी। वेयर इज द एजुकेशनल स्टैटिस्टिक्स यूज्ड इन ऑर्डिनल स्केल इज मीडियन, क्वार्टाइल डेविएशन, परसेंटाइल एंड डेसाइल। जो एजुकेशनल स्टैटिस्टिक्स यूज की जाती है इंटरवल स्केल में वो है मीन, मीडियन एंड मोड, और एजुकेशनल स्टैटिस्टिक जो यूज की जाती है रेशियो स्केल में वो है हार्मोनिक मीन एंड ज्योमेट्रिक मीन। आई थिंक ये जो की पॉइंट्स है स्केल्स ऑफ मेजरमेंट के टेबल आपको याद कर लेनी चाहिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फ्रॉम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू एंड ऑल्सो फॉर योर एनटीए नेट एग्जाम। नाउ वी विल डिस्कस द डिफरेंट लेवल्स ऑफ मेजरमेंट एंड देयर कैरेक्टरिस्टिक्स। ये भी बड़ी एक सिंप्लीफाई करके टेबल बनाई गई है, इसमें चारों लेवल्स ऑफ मेजरमेंट दिए हैं और इनके कैरेक्टरिस्टिक्स। जैसे कि बताया था नॉर्मल लेवल सिंपलेस्ट है, इसमें नो ऑर्डर, डिस्टेंस एंड ओरिजिन। ऑर्डिनल लेवल में क्या है? ऑर्डर होगा बट नो डिस्टेंस और ओरिजिन। इंटरवल लेवल में क्या होगा? ऑर्डर एंड डिस्टेंस बट नो ओरिजिन। एंड रेशियो विच इज द फोर्थ लेवल ऑफ मेजरमेंट, इसमें ऑर्डर, डिस्टेंस, ओरिजिन सब होंगे। डिफरेंट लेवल्स ऑफ मेजरमेंट और कैरेक्टरिस्टिक्स जो इस टेबल में दी गई है इसमें बताया गया है कि नॉमिनल लेवल में ऑर्डर, डिस्टेंस, ओरिजिन नहीं होंगे। ऑर्डिनल में ऑर्डर होगा लेकिन डिस्टेंस और ओरिजिन नहीं होगा। इंटरवल में ऑर्डर और डिस्टेंस होगा लेकिन ओरिजिन नहीं होगा। और रेशियो जो कि फोर्थ लेवल ऑफ मेजरमेंट है उसमें ऑर्डर, डिस्टेंस और ओरिजिन होगा। काइंडली लाइक, शेयर, सब्सक्राइब द चैनल एजुट्रम। ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू। थैंक यू।